सो हेलो एवरीवन, आई वेलकम यू ऑल टू दिस सेशन फर्स्ट ऑन इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर नेटवर्किंग। सो लेट मी गिव यू अ क्विक इंट्रोडक्शन अबाउट माई सेल्फ। हाय, माय नेम इज अंश गोयल। आई एम अ थर्ड ईयर अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट एंड आई ऑल्सो आई एम अ सर्टिफाइड हैकर फ्रॉम ईसी काउंसिल। दोज हू डोंट नो अबाउट सीईएस एंड ईसी काउंसिल कैन गूगल इट आउट आफ्टर दिस सेशन। So these are the topic which we will covered in this today's session, like what is computer network. My voice is audible? Yes. So these are the topic which we will cover, like what is computer network, network kya hota hai. Second, networking components. What are the components including in network? Topologies, LAN and WAN, network architecture, port number, protocols, OSI model. This is the most important part of this session, and IPv4, IPv6 addressing. So starting on the very first slide, सबको कि color वगैरह change करना है या फिर all right. Okay. सो बेसिकली नेटवर्क क्या होता है? सो वॉट इज नेटवर्क? नेटवर्क इज लाइक कनेक्टिंग डिवाइसेज। लाइक इफ वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट कंप्यूटर नेटवर्क, लाइक वॉट इज सोशल नेटवर्क? सो बेसिकली हम नेटवर्क क्यों करते हैं? बिकॉज नेटवर्क आर एस्टेब्लिश बिकॉज ऑफ शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेज। बेसिकली हमारे पास कुछ रिसोर्स हो, कुछ भी आइडिया, डेटा हो, उस डेटा को शेयर करने के लिए वी यूज नेटवर्क। Now, if we talk about computer network, so this is the network which we make between many devices like computer, mobile phones, and other devices. Like in today's world, through the use of the network, we are connected like never before. People with ideas can communicate instantly with others to make those ideas in reality. Basically, sharing of resources is done through network. और इन कंप्यूटर नेटवर्क वी इज अ सेट ऑफ कंप्यूटर्स होते हैं और उनके बीच में नेटवर्क स्टेब्लिश होता है जिसके थ्रू हम अपना डेटा इधर से उधर ट्रांसफर कर सकते हैं। सो दिस इज कंप्यूटर नेटवर्क। नाउ व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ नेटवर्क? सो दिस इज लाइक फर्स्ट होस्ट रोल। देर आर टू होस्ट रोल। लाइक वन इज द क्लाइंट विच इज रिसीविंग सर्विसेज फ्रॉम द सर्वर। वॉट इज सर्वर? विच इज गिविंग सर्विसेज। सो फर्स्ट वन इज द क्लाइंट which is taking services from server, and another is the server which is providing services. Now peer, what is peer to peer? Another one is peer to peer. Peer to peer is like point to point connection between two devices. Like in a network there are two devices which are connected which are interconnected using cable or wireless. They are sharing resources between each other. And what are the end devices? End devices hum keh sakte hain like PC, laptop, mobile. These are the end devices. What are the intermediary devices? Intermediary devices like router, switches, hubs. These are the intermediary devices. And network media, the medium in which we establish a network, like through cable. We use cable to establish a network. You can use wireless also. So these are the network representation. End devices like desktop computers, okay, laptop. These are the end devices like which client uses, and these are the intermediary devices. Now wireless router, LAN switches, router, multi-layer switches, firewall appliances, and these are the network media, like wireless media. Like हमारे घरों में होता है ना wireless router होता है जिससे हम अपने wifi कहते हैं, जिससे connect कर सकते हैं. तो उसमें हम cables नहीं use करते, इसलिए हम लोग उसमें wirelessly connect होते हैं उससे. अब दूसरा है लैन मीडिया, लाइक लैन केबल. जो भी राउटर में जो केबल लगा हुआ होता है, लाइक वो इट कैन बी लाइक कॉपर वायर, एसटीपी, एनटीपी, और इट कैन बी फाइबर. लाइक फाइबर आजकल काफ़ी ट्रेंडिंग में है, इसलिए तो वो मीडिया होता है लैन मीडिया, लाइक फिजिकली कनेक्टिंग, फिजिकली वायर्स होते हैं. वैन मीडिया इज यूज वैन वी वाइड एरिया नेटवर्क, वैन अवर नेटवर्क इज spread it over the geographical area, large geographical area. तो उसके लिए हम तब use करते हैं WAN, जब हमें बहुत बड़ा area में connection करना होता है. So topological diagram, basically topological diagram एक तरीके से area view देता है complete network का. अब वो उसमें भी two होते हैं. First is physical topology. Look, this is physical topology.
इट गिव यू आइडिया अबाउट विच कंपोनेंट इज स्टोर्ड एट विच लोकेशन, प्रेजेंटेड विच लोकेशन, लाइक राउटर, राउटर वन किस रूम में प्रेजेंट है, स्विच किस रूम में प्रेजेंट है, या फिर वेब सर्वर का रैक किस रूम में प्रेजेंट है. सो इट डज नॉट टेल अबाउट विच पोर्ट, विच इंटरफेस, विच आईपी एड्रेस, लॉजिकली कुछ नहीं बताएगा. ये बेसिकली आपको यही बताएगा कि कौन सा डिवाइस आपका किस जगह रखा हुआ है. तो फिजिकल टोपोलॉजिकल डायग्राम इलस्ट्रेट द फिजिकल लोकेशन ऑफ इंटरमीडिएटरी डिवाइसेस एंड केबल इंस्टॉलेशन. बेसिकली केबल इंस्टॉलेशन बताता है कि मतलब किस कौन सा डिवाइस आपका किस डिवाइस से कनेक्ट है. तो ये आपका फिजिकल फिजिकल टोपोलॉजी होती है. Now coming on the logical topology, it will give you a in-depth look of the complete network. Like if कोई जिसको network आता है वो देख के बता सकता है कि मतलब किस device से कौन सा device connect है, किस interface से, और किस कौन सा IP उसको assign है. Like web इधर देखा जाए तो इस ये पूरे network में इस IP पर है सारे devices 68.10.0. And these are the interfaces. Like web server is connected to fast Ethernet 0x1. इसको fast Ethernet कहते हैं, इसको gigabit Ethernet. Fast Ethernet बहुत fast होते हैं, like 100 Mbps की speed, and gigabit on the other side provide you approximately 1000 and above. So like this is the router, and these all are the interfaces of the router, and these are the switch which is connected to 0x1, 1x0, 1x1, 1x2. So it will give you a logical diagram. So coming on the next, LAN versus MAN. LAN ki full form hoti hai local area network. Basically it is like a hamare gharon mein wireless router hai, to basically hum usse apne ghar ki connection jod sakte hain, sare mobile wagra, laptop wagra, matlab ek completely local mein hota hai. Jaise ki main dikhata hu ye, ab isme ye router hai, इसके ये पूरा इनसाइड है. एक इसको या तो स्मॉल ऑफिस मान लो, या फिर कोई भी एक घर, मतलब एक पार्ट है उसमें सारे डिवाइसेस, मतलब बहुत ही कम डिवाइसेस होते हैं विच आर कनेक्टेड टू दिस राउटर, सिंगल राउटर. सिमिलरली टू दिस लाइक ब्रांच, दिस इज ऑल्सो एज अ सबनेट. एंड दिस इज लाइक वैन क्या होता है, वैन वी हैव टू ट्रांसफर अवर ज्योग्राफिकल टू अनदर ज्योग्राफिकल, वी यूज वैन. The local area network is a network infrastructure that provide access to users and end device in a small geographical location. Within a small geographical location, like enterprises, a home, a small business network. Whereas in WAN, wide area network, this will provide a network access to over a wide geographical location, like larger corporation where we cannot use LAN. So like telecommunications service provider like Airtel, BSNL, like these are the wide area network which are spread over the globe. So this is the network architecture. Basically network architecture kya hota hai ki matlab ek characteristics hote hain network ki matlab hamara jo network hai wo kaisa hona chahiye. Ab tak sabhi yaar koi doubt wagera to batao yaar, any doubts till now? So what is network architecture? Basic characteristics क्या होते हैं network architecture की, like fault tolerance. अब ये हम ये चार होते हैं, इसको हम आगे discuss करेंगे. Fault tolerance, scalability, quality of service and security. Okay. So first one is fault tolerance. Fault tolerance basically it provides redundancy to our network. Suppose करो ये network है, अब इसमें अभी services सारी on है, सारे routers up हैं, working condition सारे, और सपोज करो ये किसी भी टेक्निकल फॉल्ट की वजह से डाउन हो जाता है, तो जो इससे कनेक्टेड सारा नेटवर्क है ना, दिस सबनेट, मतलब सबनेट में बार बार यूज करो, मतलब बेसिकली है पार्ट ऑफ डेटा, पार्ट ऑफ नेटवर्क. तो बेसिकली अगर ये राउटर डाउन होता है किसी वजह से, तो इस ये जो पूरा नेटवर्क है इसका सारा ट्रैफिक इसके थ्रू जा रहा था, इसके थ्रू. अगर ये बंद हो जाता है तो ये जितनी भी डिवाइसेज हैं दे विल लूज देयर कनेक्टिविटी टू द इंटरनेट. सो इन दिस केस व्हाट हैपन, this router will divert the traffic from this router, instead of this router it will diverted the traffic to this router. Pure subnet ka data hai, jo is pure part ka data hai, wo is router ke through access kar sakte hain. Basically redundancy provide yahan par
रिडंडेंसी होनी चाहिए डेटा की, मतलब किसी एक इक्विपमेंट के फेल होने से हमारा डेटा जो उससे कनेक्टेड सारा जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनकी जो नेटवर्क एक्टिविटी है वो उसे असर नहीं करे। और ये इस तरीके से होना चाहिए कि जिससे मतलब पूरे नेटवर्क पे नेटवर्क सर्विसेज इफेक्ट नहीं हो, है ना। तो पेन पेपर लेके बैठो और एक प्रोटोकॉल HSRP, नोट कर लो इसको, HSRP और VRRP, ये दो प्रोटोकॉल हैं जो फॉल्ट टॉलरेंस में सबसे ज्यादा काम आती हैं। HSRP स्टैंड फॉर HSRP और VRRP। ये दो प्रोटोकॉल हैं, इनको एक बार अपने आप से कि क्या काम में आती है और किस तरीके से, मैंने वर्किंग बता मतलब मेन इनका पर्पस बता दिया है कि इट विल प्रोवाइड रिडंडेंसी टू आवर नेटवर्क। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, अ फॉल्ट टॉलरेंट नेटवर्क इज वन दैट लिमिट द नंबर ऑफ अफेक्टेड डिवाइसेस ड्यूरिंग अ फेलियर। अगर इस डिवाइसेस की फेलियर होने से हमारा इस वाले नेटवर्क पर फर्क ना पड़े, इसलिए हम इसको यूज कर मतलब ऐसा नेटवर्क हमारा होना चाहिए, है ना। दिस नेटवर्क डिपेंड ऑन मल्टीपल पाथ बिटवीन द सोर्स एंड डेस्टिनेशन ऑफ अ मैसेज, इफ वन पाथ फेल्स द मैसेज आर इंस्टेंटली सेंट ओवर अ यार मैसेज मीन्स अ नेटवर्क ट्रैफिक इंस्टेंटली सेंट ओवर अ डिफरेंट लिंक हैविंग मल्टीपल पाथ टू अ डेस्टिनेशन नोन एज रिडंडेंसी। मतलब मल्टीपल पाथ, ऐसा नहीं है कि एक हार्ड एंड फास्ट रूल हो कि इस नेटवर्क का जितना भी डेटा है वो इसके थ्रू ही जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब हमारे पास मल्टीपल पाथ होनी चाहिए कि अगर इसके फेल होने से अगर ये फेल होता है तो हमारे जो ट्रैफिक है वो इसकी तरफ डाइवर्ट होके इस तरफ निकल जाए, है ना। नाउ अनदर करेक्टरिस्टिक्स है स्केलेबल। हम मतलब जो नेटवर्क है हमारा स्टैटिक नहीं होना चाहिए। जैसे कि अगर बाय सपोज करो कोई एक कंपनी है, वो अभी स्टार्टअप है एक तरीके से, तो अभी उसमें नंबर ऑफ डिवाइसेस कम है, पर वो आगे जाके ग्रोथ भी तो कर सकता है ना, ग्रोथ करेगा ही। बल्कि अगर ग्रोथ करता है तो नंबर ऑफ उसमें एम्प्लॉयज भी बढ़ेंगे, नंबर ऑफ डिवाइसेस भी नहीं आएंगी। तो मतलब हमारा डेटा जो हमारा नेटवर्क है वो स्टैटिक नहीं होना चाहिए, डायनेमिक होना चाहिए कि मतलब हम उसे अगर इन केस इन फ्यूचर इफ वी वॉन्ट टू एक्सपेंड दैट नेटवर्क सो वी कैन एक्सपेंड द नेटवर्क। लाइक अगर हमें आगे जाके उसमें और डिवाइसेस कनेक्ट करनी है तो हम उसको कनेक्ट कर पाए। तो ये इसका ही मतलब होता है स्केलेबल। अ स्केलेबल नेटवर्क एक्सपेंड क्विकली टू सपोर्ट न्यू यूजर्स एंड एप्लीकेशन। इट डज दिस विदाउट डिग्रेडिंग द परफॉर्मेंस ऑफ सर्विसेज दैट आर बीइंग एक्सेस्ड बाय एग्जिस्टिंग यूजर। सो ऐसे एक्सपेंड होना चाहिए कि हमारा डेटा जो हमारा नेटवर्क है वो इस तरीके से एक्सपेंड होना चाहिए कि अदर सर्विसेज पे इफेक्ट ना पड़े उसका। लाइक यू कैन सी इन दिस पिक्चर, एडिशनल यूजर एंड होल नेटवर्क कैन बी कनेक्टेड टू द इंटरनेट विदाउट डिग्रेडिंग परफॉर्मेंस फॉर एग्जिस्टिंग यूजर। इसके हमने एक यहाँ पर से अलग कनेक्शन निकाल दिया और हम इस पे यहाँ पर नए यूजर्स को कनेक्ट कर सकते हैं। सो दिस फैक्टर इज कॉल्ड स्केलेबिलिटी। नाउ क्वालिटी, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज डील करता है प्रायोरिटाइजेशन ऑफ ट्रैफिक, नेटवर्क ट्रैफिक। लाइक इन नेटवर्क वी हैव डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रैफिक, लाइक VOIP ट्रैफिक, है ना। वेब स्ट्रीमिंग के लिए ट्रैफिक अलग होता है, वेब पेजेस के लिए ट्रैफिक अलग होता है, अदर प्रोटोकॉल के लिए ट्रैफिक अलग टाइप का होता है। सो इस क्वालिटी ऑफ सर्विस क्या करता है, सारे ट्रैफिक को प्रायोरिटाइज कर देता है कि विच हैव मोर इम्पोर्टेंस देन अदर। लाइक सपोज करो एक वेब पेज है, ठीक है, अभी नेट स्लो है, तो अगर वेब पेज बाद में भी लोड हो जाएगा तो कोई इतनी दिक्कत नहीं होगी, मतलब इतना ज्यादा ठीक है, हम उसको कवर कर सकते हैं, थोड़ी सी लेटेंसी आएगी। बट सपोज करो अब VOIP का ट्रैफिक है, उसकी प्रायोरिटी मिनिमम कर दी, अब उसमें क्या होगा, इतने सारे इंटरप्शन आएंगे कि जो मैं बोलूंगा सामने वाला सुन नहीं पाएगा, वो बोलेगा तो मैं नहीं सुन पाऊंगा, क्योंकि डेटा इतना ब्रेक हो जाएगा तो मतलब कोई मतलब नहीं रहेगा उस डेटा का पहुंचने का। बस ये क्वालिटी ऑफ सर्विस क्या करता है, इट प्रायोरिटाइज VOIP ट्रैफिक को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देता है, जिससे इन केस ऑफ एनी कंजेशन इट विल पास द VOIP ट्रैफिक फर्स्ट। ऐसा नहीं है कि वेब पेजेस का डेटा बिल्कुल ब्लॉक कर देगा, बट उनमें थोड़ा सा डिले प्रोवाइड कर देगा जिससे VOIP ट्रैफिक है वो इजीली पास कर जाए नेटवर्क को। इसी को ही कहते हैं क्वालिटी ऑफ सर्विस, मतलब प्रायोरिटाइजेशन ऑफ ट्रैफिक। क्वालिटी ऑफ सर्विस रेफर टू ट्रैफिक कंट्रोल मैकेनिज्म, वही ट्रैफिक कंट्रोल मैकेनिज्म है। जैसे कि इसके लिए एक और एग्जांपल दिया जाए तो लाइक एक रोड है, उस पर एम्बुलेंस आई है, तो बेसिकली अब जैसे कि ट्रैफिक है तो अब एम्बुलेंस के लिए अलग से वे निकाल दिया है, जैसे कि
एम्बुलेंस है वो हाई प्रायोरिटी है देन अदर कार्स एंड अदर ट्रक वगैरह। तो जो क्वालिटी ऑफ सर्विस है वो जो एम्बुलेंस है उसको उसकी प्रायोरिटी हाईएस्ट कर देगा, तो जिससे वो एकदम पास थ्रू हो जाए, उसको कोई भी बीच में ऑब्स्ट्रक्शन नहीं पार करना पड़े, वो एकदम गो थ्रू हो, जैसे आ रहा है वैसे ही जाए। तो इसलिए क्वालिटी ऑफ सर्विस रेफर टू ट्रैफिक कंट्रोल मैकेनिज्म दैट सीक टू आइदर डिफरेंशिएट परफॉर्मेंस बेस्ड ऑन एप्लीकेशन और नेटवर्क ऑपरेटर रिक्वायरमेंट और प्रोवाइड प्रिडिक्टेबल और गारंटीड परफॉर्मेंस टू एप्लीकेशन सेशन और ट्रैफिक एग्रीगेट्स। तो इसको कहते हैं क्वालिटी ऑफ सर्विस। ये थर्ड करेक्टर होता है एक हमारे नेटवर्क का। नाउ नेटवर्क सिक्योरिटी, मतलब सिक्योरिटी से मीन है कि हमारा नेटवर्क सिक्योर रहना चाहिए, कि बोथ एक तो इंफ्रास्ट्रक्चरली, लाइक कोई भी उसमें, मतलब ऐसा नहीं है कि हर कोई बंदा आके उसमें कुछ भी मतलब कनेक्ट कर जाए, या फिर कुछ भी मतलब ऐसे पब्लिकली एक्सेसिबल नहीं होना चाहिए कि एनीवन कैन एक्सेस दैट नेटवर्क। इट शुड बी केप्ट बिहाइंड लॉक एंड एनी एंड ओनली ऑथराइज पर्सन कैन एक्सेस दैट डिवाइसेस। ओके, सो यही इसमें लिखा है कि नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेशन मस्ट एड्रेस टू टाइप्स ऑफ नेटवर्क सिक्योरिटी। फर्स्ट वन इज द नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर सिक्योरिटी, लाइक नो अनऑथराइज पर्सन कैन एक्सेस फिजिकली टू दैट डिवाइसेस, राउटर एंड स्विचेस और अदर डिवाइस, अदर इंटरमीडिएटरी डिवाइसेस। एंड अनदर वन इज इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी। लाइक अब एस इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, लाइक वाई एग्जाम्पल देता हूँ, वाईफाई है, अब अगर उस पर पासवर्ड नहीं होगा तो उसको कोई भी एक्सेस कर सकता है ना। विदाउट पासवर्ड हम इसलिए नहीं रखते क्योंकि अगर कोई भी आउटसाइडर थ्रेट है, आउटसाइडर थ्रेट कौन सा, ऑर्गेनाइजेशन, उनको कहते हैं हम आउटसाइडर थ्रेट। सो इफ एनी आउटसाइडर थ्रेट कम एंड कनेक्ट टू आर नेटवर्क, ही कैन एक्सेस ऑल द नेटवर्क, ऑल द कॉम्पोनेंट, ही कैन गेट द नेटवर्क ऑफ ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन। अपने एडमिनिस्ट्रेशन को इन्फॉर्म कर देगा कि एनी मेलिशियस एक्टिविटी इज परफॉर्म, और उसके बारे में सबको पता पड़ जाएगा, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन को पता पड़ जाएगा, तो ही कैन टेक एनी सेफ्टी मेजर्स, अप्रोप्रिएट सेफ्टी मेजर्स, सो दैट ही कैन प्रोटेक्ट देयर रिमेनिंग नेटवर्क। ओके, तो ये इसी में यही लिखा है, द नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज एंड डेटा कंटेंट ऑन नेटवर्क अटैच डिवाइस आर क्रूशियल पर्सनल एंड बिजनेस असेट। बेसिकली जितना भी हमारा डेटा नेटवर्क होता है उसमें हमारा पर्सनल डेटा होता है, बिजनेस डेटा होता है, एसेट क्या होता है, अपना डेटा, जिसको हम मतलब अपना बेसिकली जितनी भी डिवाइसेस हो गई, डेटा हो गया, वो एसेट होता है जिसको हमें अपना जिसको ही सिक्योरिटी देनी होती है, जो कि मेन चीज होती है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उनका। तो नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेशन मस्ट एड्रेस टू टाइप ऑफ नेटवर्क सिक्योरिटी, नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इंफॉर्मेशन। सिक्योरिंग द नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्लूड फिजिकल सिक्योरिंग ऑफ डिवाइसेज, एज आई टोल्ड यू अर्लियर दैट वी हैव टू प्रोवाइड सिक्योरिटी सो दैट नो वन कैन एक्सेस फिजिकली, एंड प्रोवाइड नेटवर्क कनेक्टिविटी एंड प्रिवेंटिंग अनऑथराइज एक्सेस टू द मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर दैट रिजाइड्स ऑन मैम। ओके, सो दीज आर द फोर, सो दीज आर द फोर करेक्टरिस्टिक्स ऑफ नेटवर्क आर्किटेक्चर: फॉल्ट टॉलरेंस, स्केलेबिलिटी एंड क्वालिटी ऑफ सर्विस, और अनदर वन इज नेटवर्क सिक्योरिटी। Anyone having doubt till here? किसी को कुछ समझ नहीं आया हो? चलें फिर आगे। अरे हाँ या ना तो बोलो, मतलब चैट में तो लिख दो। ओके, सो वो अब आते हैं हम पोर्ट नंबर पे। बेसिकली अ पोर्ट नंबर इज अ लॉजिकल एड्रेस ऑफ ईच एप्लीकेशन। हर एक एप्लीकेशन होती है वो एक पोर्ट नंबर, जितनी भी नेटवर्क एप्लीकेशन होती हैं वो एक पोर्ट नंबर पे रिसाइड करती हैं। हमारा डेटा जब ट्रेवल करता है तब उसमें पहले तो आईपी एड्रेस होता है। आईपी एड्रेस हम उसमें डेटा को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते कि वेदर इट इज अ एफटीपी टाइप डेटा, एसएसएच टाइप डेटा और डीएनएस डेटा, सिंपल एमटीपी डेटा। सो टू डिस्टिंग्विश बिटवीन द ट्रैफिक वी यूज दिस पोर्ट नंबर। सो दीज आर द वेल नोन पोर्ट्स। इन्हें आयाना असाइन करती है, इंटरनेट असाइन नंबर अथॉरिटी, लाइक पोर्ट नंबर 20। पोर्ट नंबर 2021 इज रिजर्व फॉर एफटीपी पोर्ट, डेटा पोर्ट एंड कंट्रोल पोर्ट। 22 एसएसएच के लिए यूज होता है, 23 टेलनेट के लिए यूज होता है, 25 लाइक
बहुत लंबी लिस्ट होती है, अभी इसमें मैंने काफी कम लिए हैं, तो ये इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, इनको याद रखना अच्छा रहता है कि मतलब इनको याद कर लेना। लाइक वेल नोन पोर्ट की रेंज है, हमारे पास 0 से लेकर 65535 पोर्ट्स होते हैं, मतलब ये रेंज होती है हमारी, जिसमें से 0 से लेकर 1023 तक वेल नोन पोर्ट्स होते हैं, मतलब रिजर्व होते हैं ये, कि मतलब ये पहले ही आयाना ने डिसाइड कर रखे हैं कि मतलब ये इनको असाइन है, सर्विसेज को असाइन कर दिए हैं। रजिस्टर्ड पोर्ट होते हैं 1024 से 4915, इनको हम लोग कैसे भी यूज कर सकते हैं, और लाइक किसी से कनेक्शन इस्टेब्लिश करना हुआ या फिर किसी से यूज करना हो लाइक, तो हम इनको रजिस्टर्ड पोर्ट को ही यूज करते हैं, वेल नोन पोर्ट को हम यूज नहीं कर सकते। प्राइवेट एंड डायनेमिक पोर्ट रेंज होती है 4915 2 से 65535, ये फ्यूचर यूज के लिए है, इनका अभी कोई भी यूज नहीं होता। नाउ व्हाट इज प्रोटोकॉल, अब आते हैं बात प्रोटोकॉल पे। प्रोटोकॉल क्या होता है, बेसिकली सेट ऑफ रूल, मतलब रूल्स का एक सेट बना दिया जाता है जिस तरीके से उस पर्टिकुलर नेटवर्क को ट्रेवल करना है। लाइक HTTP का ट्रैफिक अलग होगा, उसके रूल्स अलग होंगे, उसको मतलब इंटरप्रेट, उस डेटा को इंटरप्रेट करने के लिए, जिसकी कोई भी डेटा है उसको इंटरप्रेट करने के लिए अलग अलग तरीके के रूल्स बना दिए, जिसकी HTTP के रूल्स अलग हैं कि उस डेटा को कैसे इंटरप्रेट करना है, FTP के अलग रूल्स हैं कि उस डेटा को कैसे इंटरप्रेट करना है, IMAP के अलग हैं, NTP के अलग हैं, लाइक सो सबके क्या होते हैं अलग अलग रूल्स होते हैं, उस ऑन द बिहाफ ऑफ दीज रूल्स वी इंटरप्रेट अवर डेटा। लाइक अ नेटवर्क प्रोटोकॉल इज एन एस्टेब्लिश सेट ऑफ रूल्स दैट डिटरमाइन हाउ डेटा इज ट्रांसमिटेड बिटवीन डिफरेंट डिवाइसेस इन द सेम नेटवर्क। इट अलाउ कनेक्टेड डिवाइसेस टू कम्युनिकेट विद ईच अदर रिगार्डलेस ऑफ एनी डिफरेंस इन देयर इंटरनल प्रोसेस। सो प्रोटोकॉल यही होती है कि बेसिकली सेट ऑफ रूल्स होते हैं। नाउ ये सबसे मेन टॉपिक है इस सेशन का, OSI मॉडल। बेसिकली OSI मॉडल डिफाइन करता है कि कोई भी कनेक्शन जो नेटवर्क पे कम्युनिकेशन हो रहा है पूरा, वो इसके थ्रू होता है, मतलब लाइक जो डेटा फ्लो होता है हमारा, वो लेयर 7 टू लेयर 1 एंड लेयर 1 टू लेयर 7 किस तरीके से हमारा ट्रेवर्स करता है। द ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, जिसकी फुल फॉर्म है, इज अ कंसेप्चुअल मॉडल मॉडल क्रिएटेड बाय द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन विच इनेबल्स डाइवर्स कम्युनिकेशन सिस्टम टू कम्युनिकेट यूजिंग स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल। अब तुम लोग मेरे को क्यों मतलब समझ पा रहे हो, क्योंकि हिंदी हिंदी और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन चल रहा है। अब सपोज करो इफ आई स्टार्ट टॉकिंग फ्रेंच, लाइक नो वन कैन अंडरस्टैंड वॉट ही इज स्पीकिंग। सो सिमिलरली इन केस ऑफ कंप्यूटर नेटवर्किंग, दिस इज वी कैन से दैट अ लैंग्वेज फॉर कंप्यूटर। इट प्रोवाइड थ्रू विच एनआई थ्रू विच डेटा विल ट्रांसफर फ्रॉम वन एंड टू अनादर एंड, मतलब जो हमारे जो कंपोनेंट्स हैं वो एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। इस तरीके का एक यूनिवर्सल मॉडल है, यूनिवर्सल लैंग्वेज है। OSI मॉडल कैन बी सीन एज अ यूनिवर्सल लैंग्वेज फॉर कंप्यूटर नेटवर्किंग। अब इसको तुम कहीं भी यूज कर सकते हो, इंडिया में यूज करो चाहे कहीं भी यूज करो, इंडिया के बाहर वो सेम रहेगा, इसमें कुछ वो नहीं है कि मतलब अलग अलग हो। तो एक ये यूनिवर्सल मॉडल होता है जिससे मतलब हम लोग यूज करते हैं। 7 एब्स्ट्रैक्ट लेयर होती है इसकी, स्टार्टिंग फ्रॉम द वेरी फर्स्ट फिजिकल लेयर, इसमें एक एक करके बताऊंगा आगे। फिजिकल लेयर होती है, डेटा लिंक लेयर होती है, नेटवर्क लेयर होता है, ट्रांसपोर्ट लेयर होता है, सेशन लेयर होता है, प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन। अब इसके करस्पॉन्डिंग एक और मॉडल था TCP/IP मॉडल, उसमें बस अंतर ये था कि जो लेयर 5 6 7 है उनको कंबाइन कर दिया एप्लीकेशन लेयर में, बस उसमें अंतर इतना सही है। अगर ये वाला मॉडल समझ जाओगे, TCP/IP स्टैक खुद भी पढ़ोगे तो कुछ नहीं है उसमें। फर्स्ट लेयर आती है फिजिकल लेयर, देखो इसमें हर लेयर पे डेटा का डिकैप्सुलेशन और एनकैप्सुलेशन होता है। अगर हम एप्लीकेशन लेयर से फिजिकल लेयर जाते हैं तो हमारा डेटा एनकैप्सुलेट होता है फिजिकल लेयर में, फिर फिजिकल लेयर के हेडर्स लगते हैं, देन सेशन लेयर में एनकैप्सुलेट होता है डेटा, देन उस पे हेडर्स लगते हैं, फिर हमारा ट्रांसपोर्ट लेयर पे डेटा आता है, फिर उस पे एनकैप्सुलेट करते हैं उस डेटा को, फिर नेटवर्क लेयर पे आता है, फिर उसको एनकैप्सुलेट डेटा लिंक, देन फिजिकल। जब डेटा हमारा फिजिकल लेयर पे आता है तो वो बिट्स की फॉर्म में उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है, लाइक डेटा था अब उसको एनकैप्सुलेट करना। ये जो होते हैं ना, ये सेगमेंट पैकेट और ईथरनेट फ्रेम, ये PDUs होते हैं, प्रोटोकॉल डेटा यूनिट, इसके बारे में देखना। ठीक है, इसके बारे में देखना। देखो पहले हमारे एप्लीकेशन लेयर से
डेटा मिलता है, उसके बाद हम उसको एनकैप्सुलेट करके, जो हमारा एनकैप्सुलेट है उस पे हेडर्स लगते हैं टीसीपी। अब टीसीपी के हेडर्स होते हैं पोर्ट नंबर, इस पे सोर्स पोर्ट लगेगा, डेस्टिनेशन पोर्ट लगेगा, फिर उसके बाद पोर्ट लगने के बाद ये सेगमेंट बन जाता है। सेगमेंट बनने के बाद फिर आईपी लेयर का काम होता है। अब आईपी लेयर क्या करता है, उस पे अपना आईपी एड्रेस लगाता है, फिर वो क्या होता है, एक पैकेट बन जाता है। अब हमारे पास इस टाइम पे क्या है, डेटा है, डेटा पे पोर्ट नंबर अटैच है, सोर्स पोर्ट और डेस्टिनेशन पोर्ट, और उसके संग संग हमारे पास आईपी एड्रेस अटैच है उस पे, सोर्स आईपी एड्रेस एंड डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस। नाउ ये कंप्लीट पैकेट अब फिर से एनकैप्सुलेट होके एक ईथरनेट फ्रेम बना देता है। उसके बाद जितना भी ये पूरा डेटा, एक पैकेट मतलब पूरा फ्रेम, ये ईथरनेट फ्रेम है, इसको ये बिट्स में ट्रांसफर होगा, बिकॉज कंप्यूटर कैन ओनली अंडरस्टैंड बाइनरी नंबर। सो पूरा डेटा है वो बिट्स की फॉर्म में ट्रांसफर होके वेब सर्वर, सपोज करो वेब सर्वर से डेटा अपना हमारा वेब क्लाइंट पे जा रहा है। अब क्या होगा, वेब क्लाइंट पे रिसीव होगा फिजिकल लेयर पे, सो इट विल कन्वर्ट दिस डेटा इनटू डेटा लिंक लेयर। डेटा लिंक लेयर पे क्या होगा, डेटा लिंक लेयर पे हमारा मैक एड्रेस और वो लेयर टू एड्रेसिंग अटैच हुई थी जो कि मैक एड्रेस था, वो हट जाएगा। फिर ये अब डीकैप्सुलेट कर रहे हैं हम डेटा को, यहाँ से हमने डेटा लिंक लेयर पे से उस पर मैक एड्रेस हटाया, नेटवर्क लेयर पे आईपी हटा दिया, यहाँ से पोर्ट नंबर हटाया, देन वी विल देन आवर रिमेनिंग डेटा इज आवर एप्लीकेशन लेयर डेटा, जो कि हम एप्लीकेशन को प्रेजेंट करते हैं। सो ये फर्स्ट लेयर यही होती है, द ओएसआई लेयर प्रोवाइड द मींस टू ट्रांसपोर्ट द बिट्स दैट मेकअप अ डेटा लिंक लेयर। एक काम और होता है सब लेयर का, एक काम होता है कि वो डेटा को इस तरीके से मैनिपुलेट करते हैं, जैसे कि अगर डेटा हमारा टॉप से बॉटम जा रहा है तो वो इस तरीके से एनकैप्सुलेट होगा, और बॉटम से अब जा रहा है तो डीकैप्सुलेशन। ये एनकैप्सुलेशन और डीकैप्सुलेशन और डेटा, ये हर लेयर का फंक्शन होता है। सो फिजिकल लेयर क्या है, द ओएसआई फिजिकल लेयर प्रोवाइड द मींस टू ट्रांसपोर्ट द बिट्स दैट मेकअप अ डेटा लिंक लेयर। जितना भी डेटा है वो उसको डेटा लिंक लेयर से मिला है, उसको बिट्स में कन्वर्ट करेगा। दिस लेयर एक्सेप्ट अ कंप्लीट फ्रेम फ्रॉम एन एनकोड डेटा एज अ सीरीज ऑफ सिग्नल। जितना भी डेटा लिंक डेटा हमें डेटा लिंक लेयर से मिला है उसको बिट्स में कन्वर्ट कर देगा, बिट्स से मिला है तो डेटा लिंक में कन्वर्ट कर देगा। डेटा ट्रांसमिट टू द लोकल मीडिया, द एनकोडेड बिट दैट कंप्राइजेस अ फ्रेम आर रिसीव बाय आइदर एन एंड डिवाइस और इंटरमीडिएट डिवाइसेस। द डेस्टिनेशन नोड फिजिकल लेयर रिट्रीव दीज इंडिविजुअल सिग्नल फ्रॉम द मीडिया, रिस्टोर्स देम टू देयर बिट रिप्रेजेंटेशन अप टू द डेटा लिंक लेयर एज अ कंप्लीट फ्रेम। बेसिकली वही हो रहा है, डेटा आया हमारे पास बिट्स की फॉर्म में, हमने या तो उसको डीकैप्सुलेट करेंगे या एनकैप्सुलेट करेंगे, उस तरीके से हमारा डेटा ट्रेवल करता है, टॉप से डाउन, टॉप से बॉटम, बॉटम से टॉप, इस तरीके से हमारा डेटा वर्क करता है। नाउ इस नाउ सेकेंड लेयर आता है लेयर टू, हमारा डेटा लिंक लेयर। डेटा लिंक लेयर पे क्या होता है, ये बेसिकली कम्युनिकेशन बिट टू नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। बेसिकली नेटवर्क इंटरफेस कार्ड क्या होता है, एक डिवाइस होता है जो हमारी डिवाइस को नेटवर्क से अटैच करता है, नेटवर्क से कनेक्ट करता है, या फिर ये कह लो तो एनआईसी का वर्क यही होता है कि हमारे जो नेट जो हमारा कंप्यूटर है या फिर कोई भी डिवाइस है उसको नेटवर्क से कनेक्ट करता है। सो फंक्शन ऑफ डेटा लिंक लेयर क्या है, इट इट बेसिकली एनकैप्सुलेट द इट बेसिकली अटैच द डेस्टिनेशन मैक एड्रेस और सोर्स मैक एड्रेस। डेस्टिनेशन ने क्यों कहा है, बेसिकली हर एनआईसी का जो मैक एड्रेस होता है वो यूनिक होता है। मैक एड्रेस क्या है, 48 बिट नंबर होता है। दिखाऊं तो सबको दिख रहा है, ये तो फिजिकल एड्रेसेस दिख रहे हैं। सबको ये क्लियर दिख रहा है, फिजिकल एड्रेस। ओके, सो दिस इज द फिजिकल एड्रेस, ये इस तरीके से 48 बिट का नंबर होता है, 12 हेक्साडेसिमल डिजिट का। सो डेटा लिंक लेयर का फंक्शन ये होता है कि हमारा जो जो हमारा बिट्स वगैरह निकले, जो भी हमारे बिट्स है उस पे अपना डेटा को ये मैक एड्रेस को अटैच करता है। मैक एड्रेस को बिल्ट इन एड्रेस भी कहते हैं, बर्नट इन एड्रेस भी कहते हैं, फिजिकल एड्रेस भी कहते हैं, तीन नाम से इसको यूज किया जाता है इंटरचेंजेबली, है ना। तो थ्योरी देखते हैं इसकी, द डेटा लिंक लेयर ऑफ द ओएसआई मॉडल। एक मिनट रुको,
द डेटा लिंक लेयर ऑफ द ओएसआई मॉडल शुड प्रिपेयर द नेटवर्क फॉर द फिजिकल नेटवर्क। द डेटा लिंक लेयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। देखो वही बात आ गई, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड टू नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, मतलब एनआईसी टू एनआईसी डेटा को ट्रांसफर करने के लिए हमें डेटा लिंक लेयर की यूज होती है, बिकॉज इट विल एड अप दिस मैक एड्रेस टू अवर डेटा। इनेबल अपर लेयर टू एक्सेस द मीडिया। द अपर लेयर प्रोटोकॉल इज कम्प्लीटली अनअवेयर ऑफ द टाइप मीडिया दैट इज यूज टू फॉरवर्ड द डेटा। एक्सेप्ट डेटा, मैंने बताया था हर एप्लीकेशन का एक फंक्शन होता है एनकैप्सुलेशन करना डेटा को, जिससे वो मतलब जिससे वो डेटा नीचे जा सके, नीचे वाली लेयर को पता लग सके कि मतलब डेटा हमारे पास एनकैप्सुलेट हो गया है। और जो अगर डेटा उसको जैसे कि सपोज करो नेटवर्क लेयर है, लेयर टू से जो डेटा मिलेगा उसको लेयर फोर के कॉम्पेटेबल में बनाएगा डेटा को, और जो डेटा हमें लेयर फोर से मिलेगा उसको लेयर टू के कॉम्पेटेबल में करेगा। अब वो दोनों प्रोसेस होती है उनका एनकैप्सुलेशन और डीकैप्सुलेशन करना, है ना। तो ये सब, और इसमें एक एरर डिटेक्शन भी होता है। एक और चीज चेक करना मैं बता रहा हूँ, सीआरसी साइक्लिक रिडंडेंसी चेक, है ना, ये यूज करना। और एक एफसी प्रिंट चेक, ये टॉपिक मैं बताता जा रहा हूँ, इनको एक बार जरूर एक बार देख लेना। तो ये हमारी वही थी डेटा लिंक लेयर, रिसीव एनकैप्सुलेशन डेटा, डीकैप्सुलेशन होता है डेटा का। अब हमारी लेयर आती है लेयर थ्री। लेयर थ्री होता है आईपी एड्रेस लगता है। बेसिकली नेटवर्क लेयर का मेन फंक्शन होता है राउटिंग फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करना। कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होती है, लाइक आईपी एड्रेस तो हम लोगों ने सबने सुना होगा कि आईपी एड्रेस के दो वर्जन होते हैं, वर्जन 4 और वर्जन 6। वर्जन 6 के बारे में भी बात नहीं करेंगे, बिल्कुल अलग जाएगा टॉपिक, वर्जन 4 के बारे में देखते हैं। बेसिकली नेटवर्क लेयर क्या है, राउटिंग फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करती है। अब जैसे कि हमें एक ऐसा नहीं है कि सारे डिवाइसेस एक हॉप के बाद कनेक्टेड, लाइक एक हॉप का मतलब हो गया जैसे कि सारे डिवाइसेस एक राउटर नहीं है, डिवाइसेस राउटर टू राउटर डिपेंडेंट है। जैसे कि अब इसी के लिए बताया जाए, थिंक इट विल टेक टाइम, चलो इसको चलने देते हैं, इसका बता देता हूँ जब तक। देखो ये कमांड होती है ट्रेस राउट, जैसे कि इसमें तो विंडोज के लिए होती है ट्रेसर, और लिनक्स के लिए होती है ट्रेस राउट। बेसिकली ये क्या करता है, सारे जितने भी हमारे इंटरमीडिएटरी हॉप्स होते हैं उनको बताता जाता है। जैसे कि डेटा हमने किसे पीसी जीरो, इससे डेटा हमने जनरेट किया, पहले डेटा रीच किया 10.10.0.4 10.10.10.4 पर, यहाँ पर डेटा अराइव हुआ। देन इसके बाद हमारा डेटा किधर गया, राउटर वन पे गया, तो राउटर वन का आईपी एड्रेस क्या है 11.2। राउटर वन से हमारा डेटा किधर ट्रांसफर हुआ, इस पे राउटर टू पे 10.10.12.2 पे। नाउ राउटर 2 के बाद डेटा हमारा कहाँ है, सीधे जो भी हमारा डेस्टिनेशन पोर्ट था 10.10.10.13.5 पे अराइव हो गया। तो बेसिकली ये क्या इंटरमीडिएटरी हॉप्स हैं, मतलब डेटा जो हमारा जो पैकेट्स हैं वो कैसे जा रहे हैं, वन हॉप टू जंप करते हुए हॉप से हॉप, ऐसे हॉप क्या होते हैं राउटर्स, तो वन हॉप टू अनादर हॉप अनादर टू दिस कंटिन्यू फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन। तो इस तरीके से हमारा डेटा ट्रांसफर होता है। तो नेटवर्क, अब जैसे कि यही राउटिंग प्रोवाइड करने के लिए, जैसे कि अभी मैंने इसमें अभी समझ नहीं आएगा पर एक बार के लिए बता देता हूँ। ये अभी मैंने इसमें क्या है स्टैटिक राउटिंग यूज करी है, मतलब मैंने सबका डेटा, मैंने सबको बताया है कि राउटर को कि इस राउट, जैसे कि अगर ट्रैफिक इधर जाना है तो किस तरीके से जाएगा, इस राउटर को मैंने बताया कि मतलब अगर डेटा यहाँ से जनरेट हो रहा है तो इसको इधर कैसे भेजना है, इसको भी बताया कि अगर डेटा इधर से इधर जाना है तो कैसे जाना है। तो ये होती है स्टैटिक राउटिंग। तो मतलब स्टैटिक राउटिंग क्या है बतानी होती है। अब ये
छोटा, अगर छोटा नेटवर्क है तो फिजेबल है, क्योंकि हम मतलब बाय कमांड इनको लिख सकते हैं। बट अगर यही डेटा जब बहुत बड़ा हो जाता है तो हम ऐसे स्टैटिक राउट्स नहीं बना सकते हर कनेक्शन के बीच में, तो उसके लिए यूज होता है ये प्रोटोकॉल OSPF कॉल है। इसको भी एक बार देखते चलना, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इतना समझने के बाद। ये राउटिंग प्रोटोकॉल है OSPF RIP EIGRP। हाँ, ये तीन प्रोटोकॉल हैं OSPF RIP और EIGRP, इनके बारे में भी देखना एक बार। तो ये सारी प्रोटोकॉल यूज होती हैं इसमें नेटवर्क लेयर पे। अब नेटवर्क लेयर का क्या होता है, एंड डिवाइसेस मस्ट बी कॉन्फिगर्ड विद यूनिक आईपी, आईपी एड्रेस यूनिक होना चाहिए। अभी आईपी एड्रेस के बारे में भी बताऊंगा अगर टाइम थोड़ा सा रहा तो, अभी इसको थोड़ा फास्ट करते हैं। आईपी एड्रेस आइडेंटिफिकेशन मतलब हमारा जो आईपी एड्रेस है वो यूनिक होना चाहिए नेटवर्क में, क्योंकि बेसिकली आईपी एड्रेस क्या होता है, लॉजिकल एड्रेस होता है यूनिक अक्रॉस द नेटवर्क। और वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी एनकैप्सुलेट नेटवर्क लेयर एनकैप्सुलेट द प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल डेटा यूनिट मतलब हर लेयर पे जो डेटा का स्टेट है उसको क्या है, प्रोटोकॉल डेटा यूनिट कहते हैं। द नेटवर्क लेयर एनकैप्सुलेट द प्रोटोकॉल डेटा यूनिट PDU फ्रॉम ट्रांसपोर्ट लेयर इनटू पैकेट्स, और राउटिंग प्रोवाइड करती है और डी एनकैप्सुलेशन करता है। ये सारे ये तो कॉमन फंक्शन होते हैं एनकैप्सुलेशन एंड डीकैप्सुलेशन का, बट मेन फंक्शन नेटवर्क लेयर का यही होता है कि ये राउटिंग फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करती है। नाउ आईपी वर्जन 4, अब ये क्या होता है, इसी का ही पार्ट था, इसी में आता है ये नेटवर्क लेयर में आईपी वर्जन 4। इसके दो मतलब आईपी के दो पार्ट होते हैं, एक तो वर्जन 4 और वर्जन 6। आईपी वर्जन 4 इंटरनेट प्रोटोकॉल बेसिकली अपना आईपी एड्रेस जिसको कहते हैं ना, वो 32 बिट का नंबर होता है। 32 बिट मतलब 32 बिट का इंटीजर होता है, विच इज डिवाइडेड इंटू 4 डेसिमल, 4 पार्ट। लाइक इसको देखो 192.168.0.1, इट इज डिवाइडेड बाय इट इज डिनोटेड बाय डेसिमल नोटेशन। चलो छोड़ो, तो इस तरीके अब देखो आईपी को भी, आईपी जो आईपी एड्रेस होता है उसमें भी इस तरीके से डिवाइड होता है। हम सबनेट लिखते हैं, जो मैं बोल रहा था ना अभी सबनेट, सबनेट वो सबनेट क्या है, बेसिकली एक तरीके से डिवाइड करता है आईपी एड्रेस को नेटवर्क पार्ट में और होस्ट पार्ट में। मतलब हमारा जो आईपी एड्रेस है उसको होस्ट पार्ट और नेटवर्क पार्ट में डिवाइड करता है। अब इसको समझाने के लिए, लाइक एक कॉलोनी है उसमें स्ट्रीट्स बनी होती हैं, तो स्ट्रीट्स के बाद स्ट्रीट के अंदर घर होते हैं, घर का भी एक नंबर दिया होता है, जैसे कि ए स्ट्रीट में 32 नंबर का घर है। मतलब इससे हम बिल्कुल लोकेशन हमें परफेक्ट मिल गया कि मतलब वो घर की लोकेशन क्या है। इसी तरीके से नेटवर्क आईपी में लोकेशन होती है, जो अपना नेटवर्क पार्ट होता है वो बताता है स्ट्रीट नंबर। लाइक नेटवर्क पार्ट मैंने कहा है इसमें 255.255.255.0, लाइक इसको ब्रेक करेंगे इस तरीके से, तो जितनी बिट सेट है ना उतनी बिट इसमें भी सेट होनी चाहिए। लाइक इसमें यहाँ तक की बिट सेट होने के बाद ये जो पार्ट है वो हमारा वो हो गया नेटवर्क पार्ट, और ये जो लास्ट का ये जो 1 बता रहा है वो हमारा एक पर्टिकुलर डिवाइस की लोकेशन बता रहा है कि मतलब इस पार्ट का लोकेशन। ये तो हमारी होगी स्ट्रीट, ये हो गया हमारा घर का नंबर। लाइक इसको इसको अगर वैसे लेमन लैंग्वेज में देख, और ये इसको 32 मान लिया एक तरीके से A32, तो ये हमारा पूरा एक कंप्लीट एड्रेस होता है। ये सबनेट क्या है, बेसिकली आईपी एड्रेस को डिवाइड करता है। तो ये आईपी वर्जन 4 था। अब इसके भी टाइप होते हैं यूनिकास्ट। अब यूनिकास्ट आईपी क्या होता है, 1-to-1। लाइक इसमें क्या होता है, फोटो को देखो, लाइक सोर्स डेस्टिनेशन इज डिटरमाइन, लाइक सोर्स डेस्टिनेशन इज 172.16.4.1, लाइक इस, और डेस्टिनेशन भी दे रखा है। तो मतलब हम सोर्स से डेस्टिनेशन पर्टिकुलरली 1-to-1 डिवाइस जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि मतलब अब ये जो नेटवर्क है ना उसका डेटा यहाँ से जनरेट होगा और यहीं पहुंचेगा, ऐसा नहीं है कि इन डिवाइसेस को भी जा रहा है। उसको कहते हैं यूनिकास्ट राउटिंग, लाइक 1-to-1। यूनिकास्ट ट्रांसमिशन रेफर टू वन डिवाइस सेंडिंग मैसेज टू अनदर डिवाइस इन 1-to-1 कम्युनिकेशन। इसमें क्या होता है, पैकेट हैज डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस, डेस्टिनेशन का आईपी एड्रेस भी होगा, आईपी एड्रेस भी होगा, और इस तरीके से हमारा डेटा ट्रेवर्स करता है फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन। इसमें एक और दूसरा टाइप है ब्रॉडकास्ट। तो ब्रॉडकास्ट क्या होता है, जिससे जनरेट होगा ना
डेटा उसको नहीं पहुंचेगा, बाकी सारे डिवाइसेस को रिसीव होगा, मतलब वन टू ऑल। तो ब्रॉडकास्ट क्या होता है, रेफर टू अ डिवाइस सेंडिंग अ मैसेज टू ऑल द डिवाइसेस ऑन अ नेटवर्क इन वन टू ऑल कम्युनिकेशन, मतलब डिवाइस। अब इसमें भी एक और जैसे कि पोर्ट को भी दो तरीके से बताते हैं, इनग्रेस और ईग्रेस। इनग्रेस पोर्ट वो होता है जिससे ट्रैफिक हमारा आता है, और ईग्रेस वो होता है जिससे हमारा ट्रैफिक यहाँ से जाता है। तो बेसिकली इससे रिसीव हुआ ट्रैफिक सारी डिवाइसेस के पास जाएगा, तो इसको कहते हैं ब्रॉडकास्ट, मतलब जिससे आया सारा ब्रॉडकास्ट कर दो, जैसे कि ब्रॉडकास्ट करते हैं ना, तो उसको कहते हैं ब्रॉडकास्ट ट्रैफिक। अब मल्टीकास्ट, मल्टीकास्ट होता है सब्सक्राइब बेस्ड, मतलब किसी ने सब्सक्रिप्शन ले रखा है एक का, तो वो एक्सेस कर सकता है, बाकी सारे एक्सेस नहीं कर सकते। इसमें क्या होता है, जैसे कि इसने ट्रैफिक भेजा, अब हमने सोर्स से ये डेस्टिनेशन ये कर दिया। अब ये मल्टीकास्ट एड्रेस होता है, एड्रेस ये भी आईपी एड्रेस भी बहुत तरीके के होते हैं, वो भी देखेंगे अभी, पर काफी सारे होते हैं, पता नहीं कवर नहीं कर पाएंगे शायद इसमें, पर अभी जब तक देखते हैं। तो मल्टीकास्ट ट्रांसमिशन रिड्यूस ट्रैफिक बाय अलाइंग अ होस्ट टू सेंड अ सिंगल पैकेट टू अ सिलेक्टेड सेट ऑफ होस्ट दैट सब्सक्राइब टू अ मल्टीकास्ट ग्रुप। जो ग्रुप में लोग होंगे, जो जिसने सब्सक्रिप्शन ले रखी होगी, उन्हीं के पास ट्रैफिक जाएगा। ब्रॉडकास्ट की तरह नहीं है कि सबके पास ट्रैफिक चला जाएगा। तो इसको अब इसकी एक रेंज फिक्स कर दी है, 224.0.0 से 239.255.255.255, ये इसकी रेंज होती है। जो भी आईपी एड्रेस इस रेंज में लाए करते हैं वो सारे मल्टीकास्ट एड्रेस होते हैं, ठीक है। ये हमारे तीन तरह के एड्रेसेस थे। अब पब्लिक और प्राइवेट अभी देखते हैं, पहले यहां तक बताओ कोई डाउट है क्या, जल्दी फटाफट एक बार एक्नॉलेज करो चैट में। चलो अब पब्लिक और प्राइवेट आईपी देखते हैं। अब जैसे कि रुक जाओ एक चीज दिखाता हूँ, वो देखो ट्रेस राउट का जो वो था, अब आ गया, मैं दिखाता हूँ। देखो ये सारे हॉप्स हैं, google.com तक पहुँचने के लिए मेरे आईपी जो मेरा राउटर है वहाँ से चले हम लोग, और इतने सारे हॉप्स हमने क्लियर किए। पहले एक हॉप पे गए, यहाँ पर टाइम आउट आ गया, फिर पर हमने रिकवर कर लिया, फिर थर्ड हॉप पे गए, फिर फोर्थ हॉप पे गए, फिर फिफ्थ। ये सारे राउटर्स के आईपी एड्रेसेस हैं। तो हमारा हम लोग ने चालू यहाँ से किया था और हम लोग पहुँचे यहाँ पर इस आईपी पे, ये उसके गूगल के आईपी एड्रेस है। क्या डिस्कस कर रहे थे, प्राइवेट आईपी या पब्लिक? ये जो आईपी है ना, ये वाला, ये हमारे क्या है, सारे प्राइवेट आईपी, वो हाँ प्राइवेट आईपी होते हैं, आईपी होते हैं नॉन राउटेबल। अगर अपन इसको जैसे कि इनकी लोकेशन ट्रेस करेंगे तो इनकी लोकेशन ट्रेस नहीं होती। क्यों नहीं होती, क्योंकि ये नॉन राउटेबल एड्रेसेस होते हैं। ये बेसिकली रेंज फिक्स हो गई है, ये रेंज है इसकी प्राइवेट आईपी की, जैसे कि 10.0.0 से ब्लॉक ए, मतलब सबनेट 8 से डिवाइड करके, मतलब इस तरीके से ये पर्टिकुलर रेंज ऐसी है जो कि पब्लिक आईपी एड्रेस है। ये नॉन राउटेबल वो प्राइवेट आईपी एड्रेसेस हैं। पब्लिक आईपी एड्रेसेस ग्लोबली यूनिक होते हैं, तो मतलब इनको हम ट्रेस कर सकते हैं। तो ये सारे हमारे दो तरीके के एड्रेस होते हैं, इनको भी एक बार चेक करना कि कौन से, मतलब प्राइवेट का क्या काम होता है, पब्लिक का क्या काम होता है। अब लेयर फोर पे आते हैं। लेयर फोर हमारी आती है जस्ट एप्लीकेशन लेयर से नीचे। अभी उन दोनों लेयर को एक बार, इन दोनों इन तीनों लेयर को कंबाइंड मान के एप्लीकेशन मान के चलना, क्योंकि अब जो है वो TCP/IP स्टैक फॉलो हो रहा है, वो उसमें ये तीन लेयर मर्ज करती हैं एक तरीके से। तो ट्रांसपोर्ट लेयर का सेट कर देता है। अब इस पे भी दो तरीके के प्रोटोकॉल हैं जो मेनली यूज करते हैं, TCP और UDP। सबने सुनी होंगी TCP और UDP। सो बेसिकली एप्लीकेशन लेयर प्रोग्राम जनरेट डेटा बिटवीन सोर्स एंड डेस्टिनेशन होस्ट। द ट्रांसपोर्ट लेयर इज रेस्पॉन्सिबल कनेक्शन बिटवीन एप्लीकेशन। हर एप्लीकेशन का अपना अलग होस्ट होगा डेटा को, जिससे जो डेटा है वो डिफरेंशिएट कर सकता है कि मतलब किसका ट्रैफिक कौन सा है, रनिंग ऑन डिफरेंट होस्ट। एक ही होस्ट पे काफी सारी सर्विसेज रन कर सकती हैं,
तो उनकी डेटा को डिफरेंशिएट करने के लिए हमारा होस्ट लगता है। बेसिकली ये ट्रांसपोर्ट लेयर का फंक्शन क्या होता है, ये पोर्ट इंक्लूड कर देता है, सोर्स पोर्ट और डेस्टिनेशन पोर्ट। इसमें दो प्रोटोकॉल हैं जो मेजरली यूज की जाती है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। अब ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल एक चीज है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल की वो टीसीपी में थ्री वे हैंडशेक होता है, एक वॉइस को पढ़ना, थ्री वे हैंडशेक यूज होता है टीसीपी में। बेसिकली ये क्या, कनेक्शन ओरिएंटेड होता है। इसका मतलब टीसीपी कैसे यूज कैसे काम करती है, पहले ये कनेक्शन बनाती है, ऐसा नहीं है कि भेज दिया, पहले ये जो डेस्टिनेशन जहां पर इसको पहुंचना है वहां से कनेक्शन बनाती है, फिर उसके बाद उसके जो कनेक्शन एस्टेब्लिश होता है उस पर डेटा इसका ट्रांसफर होता है। ये मतलब बेसिकली रिलायबल होती है। रिलायबल कैसे होती है, रिलायबल इसलिए होती है क्योंकि कनेक्शन ओरिएंटेड है, क्योंकि डेटा वो है कि वो ऐसी हवा में नहीं चल रहा बस, मतलब डेटा डेटा का एक्नॉलेज हो रहा है कि मतलब डेटा पहुंच गया है कि नहीं पहुंचा। अगर नहीं पहुंचा तो वो डिसेंड करता है। इसमें भी दो एल्गोरिदम्स लगती है काफी, स्लाइडिंग टीसीपी बेसिकली यूज करती है स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल। आवाज तो नहीं कट रही ना मेरी? ओके ओके, टीसीपी यूज करती है स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल, है ना। एक इसको देखना कि स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल कैसे काम करती है। बेसिकली हमने देखा होगा कि जो हमारा नेट है वो एक जो इसकी स्पीड हम चेक करते हैं तो एकदम से इंक्रीज होती है, फिर धीरे धीरे डाउन होती है, फिर इंक्रीज होती है, फिर डाउन होती है, वो स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल होती है। इसमें क्या होता है कि पहले एकदम से डेटा पूरा जो स्पीड जो डेटा ट्रेवर्स करने की रेट है वो एकदम से इंक्रीज होती है, फिर जब हमारा कनेक्शन में डेट मतलब हमारे पैकेट लॉस होने स्टार्ट होते हैं तो हमारा जो विंडो का साइज होता है जिसकी विंडोज में जाता है डेटा, जब हमारा विंडो का जब डेटा हमारा विंडो साइज से भी एक्सीड कर जाता है तो क्या होता है, डेटा लॉस होना स्टार्ट होता है। तो फिर क्या है, उसके एक्नॉलेजमेंट्स आने लगते हैं कि मतलब डेटा नहीं पहुंचा, तो फिर क्या है, जो स्लाइडिंग विंडो होती है वो विंडो का साइज रिड्यूस कर देती है, फिर उसके बाद धीरे धीरे इंक्रीज करती है साइज वो उसका साइज, फिर जब एकदम से डेटा लॉस आने लगता है फिर इसका साइज रिड्यूस प्रोटोकॉल करती है। तो अब जो भी रियल टाइम डेटा होता है उसको उसमें हम कभी भी टीसीपी को यूज नहीं कर सकते, क्योंकि क्यों नहीं यूज कर सकते, सपोज करो वी आर यूजिंग वी आर टॉकिंग ऑन फोन, इफ सम डेटा इज बीइंग ड्रॉप्ड, अगर वो डेटा ड्रॉप हुआ, अब टीसीपी का फंक्शन होता है कि वो एक्नॉलेज करती है डेटा और रिसेंट लॉस्ट डेटा। अब सपोज करो मैंने हाई बोला, अब फिर कुछ ठीक है वो नहीं पहुंचा, फिर कुछ कन्वर्सेशन होने के बाद फिर वो हाई लौट के आ रहा है, तो मतलब जो हमारा डेट ये ऐसे तो वैलिड नहीं है ना। टीसीपी में यही प्रॉब्लम होती है, इसलिए हम इसको यूज नहीं करते जब भी हम टेलीफोन या फिर और डीएनएस में यूज करते हैं। डीएनएस बताऊंगा आगे क्या होता है डीएनएस भी। अब यूडीपी क्या होती है, यूडीपी फास्ट होती है क्योंकि ना इसमें कोई कनेक्शन वगैरह नहीं बनता, ये बस बेस्ट एफर्ट होती है, भेज दिया, पहुंचे नहीं पहुंचे उसका कोई मतलब नहीं है, बस बेस्ट एफर्ट होती है। और इसमें ना तो अगर वो डेटा लॉस होता है तो इसको सेंड भी दोबारा नहीं किया जाता, बस इस लो ओवरहेड इसलिए होती है क्योंकि इसमें कोई भी ना तो चेकसम वगैरह लगता है। टीसीपी का जो पूरा जो डेट पैकेट बनता है उसमें काफी सारी चीजें लगती हैं, लाइक चेकसम होता है, फ्लैग्स वगैरह लगते हैं। यूडीपी का जो पैकेट होता है उसमें कुछ नहीं, सोर्स पोर्ट, डेस्टिनेशन पोर्ट, सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी होती है, और कुछ नहीं होता, और वो डायरेक्ट सेंड कर देता है बस। इसलिए यूडीपी का लो ओवरहेड होता है एज कम्पेयर टू टीसीपी। अब ये हमारी एप्लीकेशन लेयर, ये लास्ट लेयर होती है आईपी मॉडल। इसने क्या किया, ऊपर की तीन लेयर को मर्ज करके एक एप्लीकेशन बना दिया, और इसमें नीचे की दो लेयर इनको मर्ज करके एक नेटवर्क एक्सेस लेयर बना दिया। फंक्शन वही सेम रहे हैं, बस इसने क्या है तो इसको जो स्टैक है उसको थोड़ा कम कर दिया है, इतना सा अंतर है, बाकी सब सेम है। अब एप्लीकेशन लेयर का क्या काम क्या होता है, अब एप्लीकेशन लेयर पे काफी सारी प्रोटोकॉल होती हैं, वो उसका काम क्या होता है, सारा जितना भी मतलब जो यूजर को जो दिख रहा है सामने ग्राफिकल इंटरफेस जो भी है इसका, वहां से डेटा वो लेता है, उसको नीचे भेजता है, और नीचे से जो डेटा ट्रांसपोर्ट से आता है उसको शो करता है। एप्लीकेशन लेयर का यही होता है। इस पे काफी सारी प्रोटोकॉल्स जैसे कि डीएनएस, डोमेन नेम सिस्टम, ये क्या है मैपिंग प्रोवाइड करती है।
डोमेन नेम सिस्टम, तो ये क्या मैपिंग प्रोवाइड करता है डोमेन नेम, मतलब जैसे कि जो हमने गूगल डॉट कॉम डाला, अब राउटर को थोड़ी ना समझ में आता है कि गूगल डॉट कॉम क्या है, कि याहू डॉट कॉम क्या है, कि फेसबुक डॉट कॉम क्या है। ये जो प्रोटोकॉल का वर्क क्या होता है, ये डोमेन नेम को आईपी एड्रेस से मैप कर देती है। इसके लिए भी एक टूल होता है एनएस लुकअप, किसी ने सुना हो तो एनएस लुकअप। अब इसमें सेट टाइप इक्वल टू ए डालना, सॉरी सेट टाइप इक्वल टू ए www.google.com। ना गूगल डॉट कॉम का हमारा आईपी एड्रेस आ गया, तो जितना भी ट्रैफिक हम गूगल डॉट कॉम को सेंड करेंगे, गूगल डॉट कॉम से पहले डीएनएस जाएगा, गूगल डॉट कॉम को कन्वर्ट करेगा आईपी एड्रेस में। अब दिस आई जितना भी डेटा फ्लो होना है वो इस आईपी एड्रेस पे होगा। गूगल डॉट कॉम से कुछ मतलब आईपी एड्रेस से सारा मतलब होता है, डीएनएस का काम इतना ही होता है, इस चीज को नेम एड्रेस को आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करना। ये टूल है, इसको भी एक बार देखना, काफी काम का होता है एनएस लुकअप ना। अब इसी में ही अगर जैसे कि सेट टाइप इक्वल टू ट्रिपल ई कर दोगे 4, तो इसमें तुम्हारा IPv6 एड्रेस आ जाएगा, तो इसकी भी काफी इंपॉर्टेंस होती है IPv6 की, उसको भी देखना है एक बार। तो अभी तक तो हम इतना ही देखते हैं, काफी हो गया, कितना टाइम भी हो गया हमारे पास। अब किसी को कोई डाउट हो तो वो बताओ। एनी डाउट? व्हाट इज नेट PUI? कैन यू चेक दिस अगेन? नेट BEUI व्हाट इज? देखो क्लाउडफ्लेयर बेसिकली तुम्हारा क्लाउडफ्लेयर को आईपी से मतलब नहीं होता, वो तुम्हारे अटैक जो भी तुम्हारे एक साइट पे अटैक होते हैं, लाइक डीडोस अटैक होता है, कल देखेंगे उसको, उनसे वो बचाता है। क्लाउडफ्लेयर का काम एक तरीके से फायरवॉल की तरह वो वर्क करता है डीडोस का, तो इसलिए क्लाउडफ्लेयर को उससे मतलब नहीं होता, क्योंकि वो ऐसे मतलब आईपी को हाइड नहीं करता, वो रियल। नेट बायोस का इंटरफेस तो बेसिकली एक अलग प्रोटोकॉल पे चला गया, वो तो अलग सर्विसेज हो गई, वो तो अभी हमने कवर भी नहीं किया इसमें, उसका तो वर्क ही अलग होता है। अभी नेट बायोस में मत जाओ, अभी तो बेसिक्स में रहो। यार देखो नेम सर्वर और नेम सर्वर तुम किसी के भी निकाल सकते हैं। एनएस लुकअप में देखोगे तो ये टूल में तुम किसी के नेम सर्वर निकाल सकते हो। इसमें कई सारे रिकॉर्ड होते हैं, जैसे कि सीनेम रिकॉर्ड होता है, कैनोनिकल नेम रिकॉर्ड होता है। इसमें जाओगे तो तुम्हें काफी सारे इससे कनेक्टेड नहीं है, बट अगर तुम इसमें कैनोनिकल नेम रिकॉर्ड जाओगे तो उसके भी रिकॉर्ड्स मिल जाएंगे तुम्हें। बाकी और भी तरह के रिकॉर्ड होते हैं, लाइक मेल सर्वर रिकॉर्ड होता है, जिसमें हम मतलब जो भी उसका पब्लिकली अवेलेबल होता है। अगर तुम कहोगे तो मैं TCP को और इनडेप्थ पढ़ा दूंगा, TCP के जितने भी फ्लैग्स वगैरह होते हैं, जो एल्गोरिदम यूज करता है TCP, बट अभी मैंने इसको लिया नहीं, क्योंकि सेशन काफी लंबा हो जाता है यार। TCP काफी बड़ा टॉपिक है, तो अभी मैंने एक ओवरव्यू बताया है। बाकी अगर कहोगे तो एक बार उसके ऊपर भी सेशन देख लेंगे, TCP के ऊपर। बेसिकली सबसे TCP में फ्लैग्स वगैरह बहुत होते हैं, फिर उसमें एरर भी चेक करने के लिए उसमें FCS लगता है,
और रिकॉर्डिंग तो मिल जाएंगी। हाँ अनीश, रिकॉर्डिंग मिल जाएंगी पूरा इवेंट खत्म होने के बाद। तो अभी तो इस सेशन के लिए इतना ही था यार, बाकी नेटवर्किंग बहुत वास्ट है, बहुत ज्यादा, सबको 1 घंटे में कवर करना नहीं पॉसिबल है कैसे भी। मैं ऐसा करूंगा, अगर किसी को इंटरेस्ट है कंप्यूटर नेटवर्क में तो मैं सीसीएनए के नोट डालूंगा, सीसीएनए के नोट्स हैं मेरे पास, उस एक बार उसको पढ़ना, बुलेट पॉइंट्स में बना रखे हैं मैंने, तो काफी बढ़िया लगेगा उसको भी पढ़ना। चलो जाते जाते एक प्रोटोकॉल बताते जाता हूँ, टीएससीपी। देखो डीएससीपी क्या होती है, डीएससीपी का फुल फॉर्म होता है डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। इसका यूज कहाँ होता है, इसका यूज बहुत, मतलब इसका यूज होता है हर जगह। इस मतलब जैसे कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें अब जितनी भी आईपी एड्रेसेस होते हैं वो सबको तो एक एक करके तो कॉन्फ़िगर करके आओगे नहीं। अब जैसे कि अब सबके जैसे कि इतने डिवाइसेज हैं, अभी तो ये 5 ही डिवाइसेज है, तो तुमने मैनुअली कॉन्फ़िगर कर दिया कि इसको ये आईपी, इसको जैसे कि इसको आईपी एड्रेस दे दिया तुमने, सॉरी ये नहीं है, ये रहा, इसको 0.102 दे दिया, या फिर इसको अलग आईपी। डीएससीपी वर्क वहां पर करता है जहां पर बहुत सारे डिवाइसेस होते हैं और उन सबको आईपी एड्रेस चाहिए होता है। तो डीएससीपी की क्लिक क्या है, हमें बस इतना करना होता है, जो है उसको डीएससीपी पे कॉन्फिगर करना होता है, और ये हमारा आईपी एड्रेस आ गया है ना। तो डीएससीपी का वर्क क्या होता है, हमें आईपी एड्रेस असाइन करती है ऑटोमेटिकली, हमें मैन्युअली करने की जरूरत नहीं पड़ती। और डीएससीपी की वर्किंग क्या होती है, डीएचसीपी, डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। इसमें क्या होता है, इसमें ये जो इसका प्रोसेस होता है ना, उसको कहते हैं डोरा, DORA। अब डी स्टैंड करता है डिस्कवर, है ना, ओ स्टैंड करता है ऑफर, है ना, आर स्टैंड करता है रिक्वेस्ट, ए स्टैंड करता है एक्नॉलेज। ठीक है, इसमें क्या होता है, कोई भी क्लाइंट जब कनेक्ट होता है वो डिस्कवर पहले एक ब्रॉडकास्ट मैसेज डालता है ये डीएससीपी सर्वर को ढूंढने के लिए। ये जो सर्वर है ना, अब कोई भी डिवाइस कनेक्ट हुआ है ना, लाइक सपोज करो इसको लगाया, ये इससे कनेक्ट हो गया है ना, अभी हमने ना तो इस पे कोई आईपी एड्रेस दिया है ना कुछ दिया, ये बिल्कुल अभी एकदम प्लेन डिवाइस है। अब जैसे ही हमने इस पे डीएससीपी अप्लाई किया, डीएससीपी प्रोटोकॉल के लिए एक्सेस किया, इसको आईपी एड्रेस मिल गया। अब ये क्या हुआ, आईपी एड्रेस मिल गया ना, अब ये किसी से भी कनेक्ट कर सकता है, मतलब किसी से भी कॉन्टेक्ट कर सकता है। तो बेसिकली यही फंक्शन होता है डीएससीपी का ऑटोमेटिकली। अब इसका ये 4 स्टेप का प्रोसेस होता है, डिस्कवर, पहले जो होस्ट कनेक्ट हुआ है वो डिस्कवर मैसेज डालता है, अच्छा ब्रॉडकास्ट कैसे करेगा, सॉरी ये डिवाइस है, इससे कनेक्ट हुआ, सिमुलेशन में गया डीएससीपी, इसने डीएससीपी का पैकेट हुआ, पैकेट स्विच के पास गया, स्विच ने सबको फॉरवर्ड कर दिया, क्योंकि ये ब्रॉडकास्ट करता है। डिस्कवर क्या है, सबने देखो रिजेक्ट कर दिया, सबने इसको पैकेट को रिजेक्ट कर दिया सिवाय डीएससीपी के। डीएससीपी सर्वर ने एक्सेप्ट किया कि क्योंकि उसके लिए ये पैकेट था, डीएससीपी ने रिटर्न कर दिया पैकेट, सब रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि उसको ये खाली डिस्कवर करने के लिए था, पता लगाया कि जो हमारा डीएससीपी सर्वर है वो कहाँ पर है। देन उसके बाद हमारा ये 3 होता है, डीएससीपी ऑफर करेगा एक आईपी एड्रेस, क्लाइंट उसको रिक्वेस्ट मांगेगा कि हाँ मुझे ये आईपी एड्रेस चाहिए, तो डीएससीपी एक्नॉलेज करके एड्रेस प्रोवाइड कर देगा, हमारा आईपी एड्रेस असाइन होता है डीएससीपी, उसको कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल होती है डीएससीपी, एक बार इसको देखो।
बस आज के लिए तो बस इतना ही था गाइस, बाकी कल देखते हैं, कल आना नेक्स्ट सेक्शन। कल मैं थोड़े बहुत अटैक वगैरह बताऊंगा और प्रोटोकॉल भी बताऊंगा, जैसे कि आर्प हो गया, आर्प होता है, डीएसीपी का, डीएसीपी का टाइप भी होता है, डीएसीपी स्पूफिंग, वो अटैक बताऊंगा, और एमआईटीएम आर्प स्पूफिंग भी बताऊंगा, तो ये सब कुछ अटैक्स हैं जो कि बहुत इम्पोर्टेंट हैं, वो हम कल डिस्कस करेंगे। कुछ और तो सकता हूँ, अब रैप अप करते हैं इसको।